Today we have to start our first chapter, Nature and Purpose of Business Organization. Good evening, friends. As we know that P indicates about the business. Okay. So what the business actually mean? So here we write कि as we studied about this subject, firstly the question might arises in our mind. And what type of the questions might arises in our mind? कि the first question is what is business? कि business क्या है? What is profession and employment? Profession क्या है और employment क्या है? The third thing is there any differentiation between the business profession and employment? क्या business profession और employment में कोई अंतर है, कोई differentiation है तो क्या है, नहीं है तो क्यों नहीं है? Okay. Now, as we all know that the business involves some activity because we are doing business, and whatever the activities should be done in the business should be recorded in our daily life. Okay. So which type of the activities might arises in the performance of our business we should have to discuss. So जब हम इस बात की बात करते हैं कि बिजनेस इन्वॉल्व सम एक्टिविटीज, तो फिर एक क्वेश्चन उठ जाता है कि यहाँ पर जो एक्टिविटी है वो आखिर किस टाइप की एक्टिविटी है. ठीक, तो अगेन द क्वेश्चन अराइजेस कि which type of the activity is. So I write down the answer कि that activity can be called as an economic activity. कि वो जो एक्टिविटी होती है जो इन्वॉल्व करती है बिजनेस के अंदर या बिजनेस के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, उस बिजनेस के ट्रांजैक्शंस को जो एक्टिविटीज इन्वॉल्व करती है उसको हम क्या बोलते हैं? इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं. As we discuss about the activities, the business involves some activities, and which type of the activity is there? That is economic activity. So here we can see कि in the activities were classified basically into these two categories, that is economic activity and non-economic activity. So in order to understand the concept of the economic activity and non-economic activity, we have to go through this part. That कि economic activity क्या है? तो economic activity which is done with the intention of earning money. यानी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटी वो एक्टिविटी है जो इस उद्देश्य के साथ की जाती है कि हमें क्या करना है? पैसा कमाना है. ठीक, तो जहां हमारा उद्देश्य ये आ जाता है कि हमें पैसा कमाना है, जहां हमारा ऑब्जेक्टिव ये आ जाता है कि हमें पैसा कमाना है, तो दैट एक्टिविटी कैन बी कॉल्ड एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी. जैसे कि मैंने एग्जांपल में यहाँ लिखा है बहुत अच्छे तरीके से कि राम ओपन द टी स्टॉल फॉर अर्निंग मनी. हम कोई भी बिजनेस करते हैं या व्यापार करते हैं तो किस लिए करते हैं? पैसा कमाने के लिए करते हैं, तो हम पैसा कमाएंगे. ठीक है, तो राम यहाँ पे अगर चाय की दुकान खोल रहा है तो किस लिए खोल रहा है? क्योंकि वो चाय बेच के चाय लोगों को पिलाकर क्या करेगा? 2 वक्त की रोटी का इंतजाम करेगा, 2 पैसा कलेक्ट करेगा और अपनी जीविका चलाएगा. तो दीज एक्टिविटीज कैन बी कॉल्ड एज ए इकोनॉमिक एक्टिविटी. बट हियर व्हाट इज नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी? व्हेन वी सी एक्टिविटी विच इज नॉट डन विद द इंटेंशन ऑफ अर्निंग मनी, यानी कि वो गतिविधि या वो एक्टिविटी जो हम करते हैं लेकिन इस उद्देश्य के साथ नहीं करते हैं कि हमें पैसा कमाना है या हमें रुपए पैसा कमाना है, हमें लाभ कमाना है. या एग्जांपल में इसके लिए बेहतर और तरीके से समझेंगे इसको. जैसे यहाँ पे हमने लिखा है कि प्रोवाइडिंग फर्स्ट एड टू द चाइल्ड फॉलिंग ऑन द ग्राउंड गेट इंजर्ड इज ए नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं लिखा हुआ है कि एक बच्चा है, ग्राउंड में खेल रहा है, गिर जाता है और उसको हम देख करके क्या करते हैं? फर्स्ट एड की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं. तो यहाँ पर फैसिलिटी प्रोवाइड करना, यहाँ पर सर्विसेज प्रोवाइड करना, उस बच्चे को फर्स्ट एड की फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, वो हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है. क्योंकि यहाँ पर जो हम उस बच्चे को उस फर्स्ट एड दिए, तो उस फर्स्ट एड को देने से हमारा वहां पे कोई लाभ नहीं हो रहा है, हम वहां पर पैसा नहीं कमा रहे हैं. तो क्योंकि हम वहां पे लाभ नहीं कमा रहे हैं, हम वहां पे पैसा नहीं कमा रहे हैं, हमारा इंटेंशन पैसा कमाना नहीं है, सोशल सर्विस है, तो दैट एक्टिविटी कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ द नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. ओके, सो आफ्टर डिस्कसिंग अबाउट द इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, वी सीइंग हियर दैट कि इकोनॉमिक एक्टिविटी
may further categorize into the following three categories, that is business, profession and employment. And as we discussed earlier that the question might arises when we study about the business, ki what is business, what is profession and employment, and the third question I put ki is there any differentiation between the business, profession and employment, means कि क्या व्यापार में, प्रोफेशन में, बिजनेस में, प्रोफेशन में, एम्प्लॉयमेंट में कोई डिफरेंस होता है या नहीं होता है, अगर होता है तो क्या होता है, नहीं होता है तो क्यों नहीं होता है. The question again might arises, so we can discuss.